राम जी, किसी ने आपको तहे दिल से याद किया है। हेलो मिस्टर राम, प्लीज पिक अप द कॉल। आपके चाहने वाला का कॉल आया है राम जी, कृपया एक नज़र अपना फ़ोन पर दीजिए। मिस्टर राम, आप किस काम में व्यस्त हैं जी? आपकी कॉल की रिंग बहुत देर से बज रही है। आपके चाहने वाला का कॉल आया है राम जी, कोई आपसे बहुत ही अर्जेंट बात करना चाहते हैं। हेलो मिस्टर राम, प्लीज पिक अप द कॉल। आप जल्दी से अपना कॉल उठाइए और बात कर लीजिए।